बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे इस टेक फैक्ट्स के इस एपिसोड में। लेकर आया हूँ आपके कुछ फैक्ट्स जिसे जान के आप कुछ नॉलेज ले सकते हैं। क्या दोस्तों आपको पता है इस वर्ल्ड की टोटल पॉपुलेशन 7.6 बिलियन है, जिसमें कि 4.1 बिलियन लोग इंटरनेट यूजर हैं। और उसी में बात कर ले सोशल मीडिया पे तो 3.3 बिलियंस लोग कनेक्टेड हैं सोशल मीडिया पे। अगर बात करते हैं फेसबुक की तो फेसबुक पे 2.2 बिलियंस मंथली एक्टिव यूजर्स हैं। और साथ ही साथ ये भी एक्सपेक्टेशन है कि 2019 आते आते 5 मिलियंस लोग के पास मोबाइल फ़ोन्स अवेलेबल होंगी। क्या आपका मालूम है रोज़ाना पर डे में 3,60,000 लोग जन्म लेते हैं और 1,51,600 लोग मर जाते हैं इस वर्ल्ड में। दोस्तों अगर हम आज की बात करें, अगर हमें 5 GB डेटा स्टोर करनी होती है तो हम छोटी सी चिप में स्टोर कर सकते हैं जो कि 1 ग्राम से भी कम होता है। वही अगर हमें डेटा स्टोर करनी होती 1956 में तो हमें उस हार्ड ड्राइव जो थी उस 1 टन की हुआ करती थी। उस टाइम की हार्ड ड्राइव जो भी स्टोरेज डिवाइस हुआ करती थी उस टाइम 1 टन की हुआ करती थी और अभी 1 ग्राम से भी कम की हार्ड ड्राइव होती है। बात करते हैं दोस्तों 3D प्रिंटिंग की। ये प्रिंटर है जो 3D मॉडल प्रिंट कर सकता है। यह भी बहुत फेमस है, लेकिन ये 3D प्रिंटिंग 30 ईयर्स एगो ही आ चुका था, 30 साल पहले ही आ चुका था। लेकिन ये पब्लिकली नहीं आया था क्योंकि जो इसके पेटेंट थे उन्होंने इसे हाइड करके रखा था या उसमें कोई वर्क नहीं किया। इसके कारण से 3D प्रिंटिंग पब्लिकली नहीं हुआ था। लेकिन जब इनकी डेथ हो गई, एक्सपायर हो गई है, उसके बाद 3D प्रिंटिंग पब्लिक के सामने, वर्ल्ड के सामने आया। और अभी ये कुछ देशों में तो इसके 3D ऑर्गन प्रिंटिंग की भी रिसर्च चल रही है, जिसमें कि हम 3D प्रिंट की मदद से हार्ट और ये किडनी वगैरह लंग्स भी प्रिंट कर सकते हैं। अगर किसी पर्सन की डैमेज हो जाती है किडनी वगैरह तो उसमें हम रिप्लेस कर सकते हैं 3D प्रिंटिंग की मदद से। और टेक्नोलॉजी बस यहीं तक नहीं है, वैसी टेक्नोलॉजी आ चुकी है कि हार्ट अटैक आने से 4 घंटे पहले ही डिटेक्ट किया जा सकता है कि हार्ट अटैक आने वाला है या नहीं। इसकी एक्यूरेसी 80% ही है, लेकिन और 80% बहुत ही ज़्यादा होता है एक्यूरेसी। और अगर ऐसा हो जाए तो बहुत लोगों की जान बच सकती है हार्ट अटैक से, क्योंकि 4 घंटे पहले ही अगर पता चल जाए किसी हार्ट अटैक आने वाला है तो उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट हो जाएगा और वो आदमी बच सकता है। क्या आपको मालूम है इंटरनेट की एज क्या है? तो इंटरनेट की एज हो चुकी है 10,000 साल से भी ज़्यादा। क्या आपको मालूम है दुनिया के सबसे लार्जेस्ट हार्ड ड्राइव की कैपेसिटी कितनी है, स्टोरेज कैपेसिटी कितनी है? अभी दुनिया का सबसे लार्जेस्ट हार्ड ड्राइव है, उसकी स्टोरेज कैपेसिटी है 60 टेराबाइट। क्या आपको पता है कि इंटरनेट से पहले ईमेल आ चुका था? उस टाइम ईमेल कुछ सर्वर से कनेक्ट करके सेंड किया जाता था मैसेज, कुछ राउटर रहते थे, राउटर को यूज करके मैसेज सेंड किया जा सकता था। www यानी वर्ल्ड वाइड वेब से आने से पहले ही ईमेल आ चुका था इस वर्ल्ड में। अगर बात करें तो टेक्नोलॉजी की, तो स्मार्ट टीथ भी आ चुका है। और जिसकी टीथ टूट जाती है यानी यहाँ से गायब हो जाती हैं तो वो यूज कर सकते हैं स्मार्ट टीथ, जिसमें सेंसर होते हैं। वो आपके बॉडी के सारे बैलेंस को अपने मोबाइल में दिखाते हैं कि आपके ब्लड प्रेशर क्या है, आपकी शुगर क्या है, आपकी डायबिटीज़ है या क्या लेवल चल रही है। उस सेंसर को आपको मोबाइल से कनेक्ट करना पड़ता है। उसके बाद आपकी सारी इन्फॉर्मेशन बॉडी की आपको मोबाइल में डिस्प्ले होती है एक स्मार्ट टीथ की जगह, एक स्मार्ट टीथ की मदद से। क्या आपको पता है दोस्तों 2010 में एक एक्सपेरिमेंट हुआ था कैरियर पिजन और इंटरनेट के साथ। अगर आपको पता नहीं कैरियर पिजन क्या होता है तो आपने गाना सुना कबूतर जा जा, यानी जिसमें कि पिजन जो कबूतर होता है चिट्ठी लेकर जाता है, कोई भी अगर ऑब्जेक्ट ले जाता है कबूतर तो उससे कहते हैं कैरियर पिजन। तो इस एक्सपेरिमेंट में हुआ क्या था कि एक हार्ड ड्राइव में कबूतर के में कुछ दिया गया था डेटा को, और साथ ही साथ इंटरनेट से उस डेटा को सेंड किया गया था। ये देखा गया कि इंटरनेट से पहले पिजन पहुंच चुका है, यानी कबूतर इंटरनेट से फाइल से पहुंचने से पहले कबूतर उस फाइल को सेंड कर चुका है, ले जाके वहाँ दे चुका है। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए फैक्ट के साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर ले, लाइक और शेयर जरूर कर दें। तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी।